ऐसा बुल देखा था जी, इतनी सेवा देखी थी कहीं पे, गोबर आने नहीं दिया, पहले उठा लेते हैं। सेवा देखो जी कितनी है, साफ सफाई देखो जी, तब जाके किसान की मेहनत सफल होती है जी। बुल का नाम है इंदर, बाप है इसका खली, खली जो कि ऑल टाइम चैंपियन है। और जो इसकी मदर है, मैं बात करना चाहूँगा, जो इसकी मदर का रिकॉर्ड है वो 27 किलो तक का रिकॉर्ड है। और वो भी कोई ऐसी नहीं है कि अपने बंदे ने घर पे निकाल दिया, ऑफिशियल रिकॉर्ड है, सरकारी रिकॉर्ड है। और बुल आप देखें जी, कद काठी देखें, और अभी ये पूरा एडल्ट बुल नहीं हुआ, मान सकते हैं जी अभी ये एक बच्चा ही मान सकते हैं जी। लेकिन हाइट देखिए जी क्या शानदार है, टेस्टिकल का साइज देखें जी कितना शानदार है, और फेस वैल्यू देखिए, फेस कितना शानदार है जी।